आखिर ये झरना आता कहाँ से है? इस ब्रिज पर हमारा जाना मना है, बट फिर भी जैसे तैसे करके इसके पास आ गए और सामने एक खूबसूरत आइलैंड भी है जो शाम होने पर बहुत ही अच्छा दिखता है। और तो और वहाँ कुछ बड़े बड़े बिल्डिंग्स भी हैं। क्या बात है, इस पहाड़ के ऊपर रोड बनी हुई है जहाँ हम जा तो नहीं सकते लेकिन देख तो सकते हैं कि ये रास्ता कहाँ जाता है। हाँ, वो क्वालिटी थोड़ा सा कम है क्योंकि मैप बस 36 MB का ही है। शानदार वाटरफॉल के ऊपर जाने के बाद मैं तो थोड़ा शॉक हो गया कि यहाँ कोई छोटी मोटी नदी नहीं है, बल्कि आप ही देखो ये पानी बर्फ के पहाड़ से आता है। एरो के नीचे क्लिक करके फुल